मैं घर से निकल रहा था। अचानक मेरी नज़र एक टिफ़िन पर पड़ी जिसमें एक तितली अपना भोजन कर रही थी। उसमें एक सड़ा हुआ सेब रखा हुआ था टुकड़ा। उसी टुकड़े को वो खा रही थी। उसकी ज़बान तो उसके शरीर से भी लंबी थी। ऐसे प्राकृतिक नज़ारे बहुत कम देखने को मिलते हैं, इसीलिए मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड कर लिया। आइए इस प्राकृतिक नज़ारा का मज़ा लेते हैं और इस वीडियो को देखते हैं कैसे तितली खाना खा रही है अपना।